Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. भाई अरे भाई ठीक है भाई। कैसा भाई? क्या हाल है भाई? बढ़िया भाई, तू बता। हाँ बढ़िया। क्या हो रहा है? भाई मैं सोच रहा जैसे आजकल कुछ लोग वीडियो बना रहे हैं सोशल मीडिया पे, तो भाई मैं सोच रहा था कि मैं भी ना कुछ इंस्पायरिंग वीडियो बनाऊं और सोशल मीडिया पे डालूं भाई, इंसानियत के ऊपर, जिसको देख के एक दूसरे के लोग मदद करें और भाई जिंदगी में कभी हार ना माने, जिंदगी में फाइट करें और जिंदगी में जीतें। क्या कहते हो भाई? अबे तेरे बस की नहीं है। अबे तुझसे नहीं हो पाएगा। वीडियो बनाने के लिए 3 चीजों की जरूरत है, कॉन्फिडेंस, पर्सनैलिटी, क्वालिटी। और भाई वो तेरे अंदर मेरे को दिखती है। भाई इंसानियत, इंस्पिरेशन, भाई कौन देखता है ये वीडियो? कोई नहीं देखता भाई आजकल के टाइम में। भाई 50 वीडियो आ रहे तेरी वीडियो में। 50 फॉलोवर्स भी नहीं मिलने तेरे को, लिखवा ले। भाई एक बात है भाई, 2 व्यू तो पक्के, एक इसका और एक मेरा। चला के सच्चाई ना पचती नहीं है लोगों के। अब तेरे बस की नहीं है। तुझसे नहीं हो पाएगा। तेरे बस का नहीं है और ना ही तू कर पाएगा। तेरे बस की नहीं है, उससे नहीं हो पाएगा। Let no one ever tell you that you can't achieve anything in life because you can achieve anything you want. तुम्हें कोई क्या कह रहा है कुछ फर्क नहीं पड़ता, तुम अपने आप को क्या कह रहे हो उससे फर्क पड़ता है। अब तेरे बस की नहीं है। तुझसे नहीं हो पाएगा। Guys, it doesn't matter what they tell you. The only thing which does matter is what you tell yourself. He could be telling you you're gonna fail, it doesn't mean anything. But if you tell yourself, yeah, that person is right, you're gonna fail. Don't make someone else's opinion your destiny. Team at young level need to select for a pruthi. The humanitarian factor. Next, please. गुड मॉर्निंग सर। इस लाइफ में जब तक आप लड़ रहे हो ना, आप कभी हार नहीं सकते। आप सिर्फ तब हारोगे जब आप गिव अप कर दोगे।